कोर्ट में मध्य प्रदेश कांग्रेस ने याचिका दाखिल कर बीजेपी पर कांग्रेस के 16 विधायकों का अपहरण कर बंधक रखने का आरोप लगाया है। इसके साथ ही उनका कहना है कि कोर्ट इनकी रिहाई सुनिश्चित करे। इसमें आज सुनवाई के दौरान कहा गया कि इन विधायकों की गैर मौजूदगी में विश्वास मत नहीं हो सकता। अगर 22 विधायकों ने इस्तीफा दिया है तो पहले उनकी सीट पर दोबारा चुनाव हो, क्योंकि इन विधायकों के इस्तीफे का मकसद सरकार को गिराना है। अर्जी में फ्लोर टेस्ट कराए जाने के गवर्नर के आदेश पर भी सवाल उठाया गया है। कहा गया है कि गवर्नर पहले से ही ये मानकर चल रहे थे कि कमलनाथ सरकार अल्पमत में है। ये याचिका विधानसभा में कांग्रेस के चीफ व्हिप गोविंद सिंह के नाम से दायर की गई है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि हम ये कैसे तय करें कि विधायकों के हलफनामे मर्जी से दिए गए हैं या नहीं। आपको बता दें कि ये संवैधानिक कोर्ट है। सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि हम टीवी पर कुछ देखकर तय नहीं कर सकते। देखना होगा कि विधायक दबाव में है या नहीं, उन्हें स्वतंत्र कर दिया जाए, फिर वह जो करना चाहे करे। सुनिश्चित करना चाहते हैं कि वह स्वतंत्र फैसला ले सकते हैं। वहीं आपको बता दें कि बीजेपी की तरफ से वकील रोहतगी ने दलील देते हुए कहा कि अगर कुछ सीएम फ्लोर टेस्ट से बच रहा है तो ये साफ संकेत है कि वह बहुमत खो चुका है। राज्यपाल को बागी विधायकों की चिट्ठी मिली थी। उन्होंने सरकार को फ्लोर टेस्ट पर जाने के लिए कह के वही किया जो उनकी संवैधानिक जिम्मेदारी है। इसके साथ ही आपको बता दें कि बागी विधायकों की ओर से पेश वकील मनिंदर सिंह ने कहा कि सभी 22 विधायकों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर बताया कि वो अपनी मर्जी से इस्तीफा दे रहे हैं। उन्होंने बकायदा हलफनामा दाखिल किया है। हम सबूत के तौर पर कोर्ट में सीडी जमा करने के लिए भी तैयार है। कोर्ट स्पीकर को निर्देश दे कि वो इस्तीफे को स्वीकार करे। हमारा भी मानना है कि ये सरकार बहुमत खो चुकी है। तुरंत फ्लोर टेस्ट होना चाहिए। इस्तीफा देना किसी विधायक का अधिकार है। हमने वैचारिक मतभेद के चलते इस्तीफा दिया है। क्या कोर्ट इस तह में जा सकता है कि हमने इस्तीफा क्यों दिया है? लेकिन सवाल है कि क्या इस्तीफे पर फैसले को लेकर स्पीकर सिलेक्टिव हो सकते हैं? क्या वो कह सकते हैं कि वो कुछ पर फैसला लेंगे, कुछ इस्तीफे पर नहीं लेंगे? SPN 9 न्यूज से पुष्पा की रिपोर्ट।